अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन वाला आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। चाय पीने के साथ अल्लाह का नाम लेकर आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो आज हम बनाएंगे चिकन अचारी कढ़ाई। उसके लिए हमें चाहिए चिकन 1 किलो, प्याज 1 अदद, दही 1 कप, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबलस्पून और टमाटर 2 अदद। सबसे पहले हम टमाटर का पेस्ट बनाएंगे। इसको खूब अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि टमाटर के छिलके बिल्कुल ब्लेंड हो जाए। एक्सक्यूज़ माय वॉइस, सॉरी, मेरा थोड़ा सा गला ख़राब है। तो हमारा टोमेटो पेस्ट रेडी हो गया है। तो जब तक बनाना शुरू करते हैं, आप अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो कढ़ाई को चूल्हे पे रख के फ्लेम ऑन करेंगे। सबसे पहले ऑयल डालेंगे, तकरीबन 4 टेबलस्पून। ऑयल आप अपनी मर्ज़ी मुताबिक ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अगर तो आपको ज़्यादा तरी पसंद हो तो ज़्यादा डाल दें। तेल गर्म होने पर हम इसमें प्याज डालेंगे। मैंने यहाँ मीडियम साइज़ ऑनियन यूज़ किया है। अमूमन अचारी चिकन में प्याज नहीं डलती, लेकिन मेरी रेसिपी में मैं डालती हूँ क्योंकि इससे सालन थोड़ा सा गाढ़ा बनता है। प्याज को हल्का ब्राउन करने पर अब मैं इसमें डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसको अच्छी तरह से ब्राउन होने तक पकाना है। तो प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया है। ज़्यादा ना करें क्योंकि फिर सालन का रंग ख़राब हो जाता है। अब मैं इसमें चिकन डालूँगी और चिकन को अच्छी तरह से फ्राई करूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक करने पर मेरी मेहनत ज़ाया नहीं जाएगी। चिकन को अच्छी तरह से पकाने के बाद अब इसमें डालेंगे टोमेटो पेस्ट। अक्सर लोगों को टमाटर कढ़ाई में मोटे मोटे अच्छे लगते हैं, तो उसके लिए फिर आप टमाटर को बीच से काट के 4 टुकड़े कर लें। इसी तरह चिकन के ऊपर रखें, थोड़ी देर के लिए ढक दें तो स्टीम के साथ उसका छिलका नरम हो जाएगा। फिर कांटे के साथ उसका छिलका आसानी से उतार लें। अब इसको ढक के 7 मिनट के लिए पकाना है ताकि टमाटर का कच्चापन ख़त्म हो जाए। A few moments later. तो 7 मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। नमक 1 टीस्पून, हल्दी 1 चुटकी, मिक्स मसाला 1/2 टीस्पून, कुटा हुआ धनिया 1 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून और ज़ीरा 1 टीस्पून। अब इसको थोड़ा सा मिक्स कर लें। अब मैं इसमें अपना मेन इंग्रेडिएंट डालूँगी, जो कि है शान अचार गोश्त मसाला 2 टेबलस्पून, जिससे चिकन में अचार का टेस्ट आएगा। अब सारे मसाले मिक्स करेंगे ताकि तमाम स्पाइसेस का फ्लेवर ग्रेवी में मिक्स हो जाए। अब इसको ढक कर 5 मिनट के लिए पकाना है ताकि चिकन में मसालों का फ्लेवर मिक्स हो जाए। तो 5 मिनट्स बाद देखेंगे कि चिकन मसाले में अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 1/2 कप दही। पहले मैंने आधा कप डाला। इसको अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए मिक्स किया। थोड़ी देर के लिए इसको पकाने के लिए छोड़ दिया, लेकिन फिर मुझे लगा कि दही काफ़ी नहीं है, तो मैंने इसमें दोबारा से आधा कप दही डाला। दही डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे। मैंने वैसे तो आधा कप दही डालना था, लेकिन चूँकि दही काफ़ी पतला था इसलिए मैंने 1 कप पूरा डाला। अब इसको मज़ीद 5 मिनट के लिए दरमियानी आंच पर पकाएं ताकि दही अपना पानी छोड़ दे, क्योंकि उस हिसाब से फिर हमने इसमें पानी डालना है। अब नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं। मैंने लिया 5 टेबलस्पून दही। इसमें मैंने डाला 1 टेबलस्पून अचार गोश्त मसाला। इसको अच्छी तरह से मिक्स किया। अब हम इसमें शामिल करेंगे हरी मिर्चें। मेरे पास क्योंकि मोटी वाली हरी मिर्चें नहीं थी तो मैंने नॉर्मल वाली डाल दी, लेकिन इसमें अक्सर मोटी वाली मिर्चें यूज़ होती हैं। तो 5 मिनट्स हो गए हैं। आप देख सकते हैं
कि दही ने अपना सारा पानी छोड़ दिया है। इसका अंदाज़ा आप ऐसे लगाएंगे कि सालन तेल छोड़ देगा, ऊपर तरी सी आ जाएगी। इसको अच्छे से अब मिक्स करना है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। आप पानी स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका चिकन अभी थोड़ा सा कच्चा है तो आप पानी ऐड कर लें, या अगर आपको ग्रेवी को थोड़ा सा पतला करना है तो भी आप पानी ऐड कर सकते हैं। अब इसको ढककर 10 मिनट्स के लिए छोड़ दें। 2000 years later. तो 10 मिनट्स हो गए हैं। अब जो मिर्चों का पेस्ट बनाया था इसमें वो डालेंगे और फ्लेम को ऑफ कर लेंगे। अब मुझे गार्निश के लिए धनिया चाहिए, तो धनिया मैं हमेशा फ्रेश यूज़ करती हूँ। मैंने घर पे धनिया उगाया हुआ है, तो जब भी हमें ज़रूरत होती है हम फ्रेश तोड़ के यूज़ कर लेते हैं। यहाँ मैंने सब्ज़ मिर्चों के पौधे भी उगाए हैं। मैंने और भी बाकी सब्जियों के पौधे लगाए हैं। घर की सब्ज़ी की बात ही कुछ और होती है। तो चिकन अचारी कढ़ाई बन चुकी है। इसको हरे धनिए और अदरक से गार्निश करेंगे और डिश में सर्व कर लेंगे। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। वीडियो एंड करते हैं, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।